धनंजय सिंह का नाम यूपी की सियासत में नया नहीं है। पूर्वांचल की राजनीति में उनका उदय तेजी से हुआ और उतनी ही तेजी से उनके इर्द गिर्द विवादों की नई परतें भी चढ़ती गई। हत्या, अपहरण, रंगदारी जैसे गंभीर आपराधिक मामलों से लेकर सत्ता के गलियारों तक, दबदबे तक उनकी राजनीति सफर हमेशा सुर्खियों में रहा। समर्थक उन्हें जनता का मसीहा कहते हैं, जनता का नेता कहते हैं, तो विरोधी अपराधी और राजनीति के गठजोड़ के चेहरे बताते हैं। वक्त बदला, सरकारें बदली, लेकिन धनंजय सिंह का नाम हर साल किसी ना किसी बड़े जांच और विवाद में लौट आता है। अब एक बार फिर उनकी चर्चाओं का कारण बना हुआ है कोडीन युक्त कप सिरप और उससे जुड़ी कथित सिंडिकेट।